हम लोगों को रोड पर बैठने पर आप लोग सब मजबूर कर रहे हैं, तो आप लोगों को ये बता दें कि हम लोग भी कम नहीं है। हम लोग का जब माथा घूमेगा तब आपका सिंहासन हिला के रखें। यही कहना चाहते हैं कि जितना जल्द हो सके, जिस तरह का अपना अपना बाल बच्चा को देख रहे हैं, दूसरे को भी बाल बच्चा को अपने ही बाल बच्चा समझिए। मैं यही कहना चाहता हूं, और इस हिसाब से भी यही कहना चाहता हूं कि अगर हम कम से कम ऊपर वाला तो डरिए। मैडम 64 दिनों से हम लोग यहाँ धरना प्रदर्शन शांतिपूर्वक ढंग से कर रहे हैं, लेकिन कोई भी विधायक, कोई भी नेता मंत्री जो भी है, यहाँ भी रैली वगैरह हुआ, कोई हमसे क्या बोलते बातचीत करने नहीं आया। नमस्कार, मैं वंदना और आप देख रहे हैं न्यूज रांची मेल। इस वक्त मैं मौजूद हूँ राजभवन के समक्ष। आपको बता दें कि एक बार फिर धरना प्रदर्शन के लिए मजबूर है नॉन टीचिंग स्टाफ, जो कि आप देख सकते हैं विजुअल के माध्यम से। ये लोग काफी दिनों से यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इनकी क्या मांग है, क्या है, आइए सीधा इनसे ही जुड़ते हैं और बात करते हैं इनकी क्या मांग है, जो अभी तक इनकी मांग पूरी नहीं और इस तरह से बेबस होकर यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। क्या कुछ आपकी मांगे हैं जो आप लोग यहाँ पे बेबस होकर यहाँ पे धरना प्रदर्शन? देखिए, लगातार ये हमारे जितने भी कर्मचारी संघ के लोग हैं, हमारा ये 64वां दिन है। हम जानते हैं कि रांची जैसे शहर में आपका जो है हवा छोड़ के पानी तक खरीदना पड़ता है। आज यहाँ पर माता बहनें हैं, बहुत सारे ऐसे कर्मचारी लोग हैं जो 14 साल 15 साल से भी ज्यादा उम्र के लोग यहाँ काम करके यहाँ पर बैठे हुए हैं। और यहाँ पे बिना नोटिस का जो है VC जो है लगातार जो है वार्ता पे वार्ता जैसे हम कर रहे हैं और टाल मटोल करने का काम किए हैं। और ये जो है हम लोग इससे पूर्व में जब वार्ता हुई थी, बोले थे कि हम आपको रखेंगे, आपका समायोजन करेंगे, और हम लोगों को एक रिज्यूम भी दिए और सारे कॉलेज में डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद में जब हम भर करके दिए और तुरंत ये बदल जा रहे हैं। कई और साथ साथ यहाँ पर हम देखा जाएगा तो रामलखन कॉलेज में और भी कॉलेजों में जो है वो अंदर ही अंदर जो है नियुक्ति का कार्य हम लोग को यहाँ बैठा दिया गया और अंदर ही अंदर जो है नियुक्ति का कार्य पर ये कर रहे हैं। आप देख सकते हैं बगल में भी यहाँ पर जो है ना, आप नियुक्ति कुछ लोगों का रामलखन कॉलेज में हुआ है। आप हम पूछना चाहेंगे इस समय VC महोदय से कि आप किस स्तर पे बिना वैकेंसी अपना वैकेंसी निकाले और ना ही किसी तरह का कोई नियमावली निकाले, फिर भी आप किस तरह से इन लोगों का आप नियुक्ति कर रहे हैं। हम आपसे, जनता आपसे पूछना चाहती है। हम आज कर्मचारी जो है, हम लोग जो है अनुभव होल्डर है, हम लोग जो है यहाँ पर जितने लोग हैं 14-15 साल से काम के कर्मचारी हैं, बताइए हम लोग कहाँ जाएंगे ना। तो मेरा ये VC सर से भी और सरकार से भी ये आग्रह होगा कि VC के ऊपर में जो कड़ी से कड़ी जांच होनी चाहिए कि आप कैसे इनकी नियुक्ति कर रहे हैं। कितने दिन हो गया आप लोग को यहाँ पे धरना प्रदर्शन? यहाँ लगभग जो है 64वां दिन है, 64 दिन है और 64 दिन से हम लोग लगातार। कितने दिन हो गया, तो क्या अभी तक आपकी झारखंड सरकार की ओर से कुछ आश्वासन मिला है या फिर कुछ आपको कहा गया है? देखिए, हम अगर झारखंड सरकार के बारे में बोलेंगे, इससे जब हेमंत सोरेन जी जब सरकार में आने से पहले तो बहुत बड़ी बड़ी बातें किए थे, लेकिन सारा चीज वो जुमला साबित हो रहा है। वो कहे थे कि जब हम सरकार में आएंगे तो सरकार में आने के बाद में जो है किसी को बेरोजगार होने नहीं देंगे, है ना। लेकिन आज हम देखते हैं कि हम आदिवासी लोग हैं, मूलवासी, हम पिछड़े लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। ऐसे स्थिति में है कि आज हम लोग को जो है, जो हम लोग कलम चलाते थे, आज हम लोग को जो यहाँ पर रोड पे आज पिछले दिनों जूता पॉलिश का भी कार्यक्रम हुआ। आज हम जूता पकड़ने के लिए मजबूर हो गए हैं। आने वाले दिन में हम लोग भिक्षाटन का कार्यक्रम रखे हैं, मुंडन कार्यक्रम रखे हैं। इस तरह का हम लोग आज जो है एकदम रोड पे हम लोग को लाने का काम ये सरकार कर रहा है। जी। ज्ञापन वगैरह सौंपे हैं? हम माननीय मुख्यमंत्री जी को भी ज्ञापन सौंप दिया गया है, राज्यपाल जी को भी दिया गया है, VC महोदय को भी दिया गया। मतलब नहीं, देखिए वो यहाँ पूछने के ज्ञापन सिर्फ वो लिए हैं। कोई आए अभी तक आप लोग के समर्थन में? कोई आए मिलने तक नहीं आया। यहाँ पर एक कर्मचारी तक हमसे क्या है नहीं है मिलने तक नहीं आया। ये झारखंड का दुर्भाग्य है, बोलिए तो। जी। तो आप क्या कहना चाहेंगे? जैसे कि आप जानते हैं जब बुआ सरकार जब चुनाव लड़ रही थी तो उन्होंने कहा था कि बहुत धरना प्रदर्शन यहाँ अक्सर होता है, तो फिर हमारा सरकार बनने दीजिए, फिर नहीं होगा, फिर भी आज बेबस होकर यहाँ पे धरना प्रदर्शन करना पड़ा। क्या कहेंगे इस तमाम चीजों का? मैं एकदम साफ साफ कहना चाहूंगा कि जिस आप बुआ सरकार के रूप में आदिवासी के नाम पे आप यहाँ पर आए, लेकिन यदि आदिवासियों की सुधि नहीं ले रहे हैं ना, किसी तरह का आप यहाँ के मूलवासियों की सुधि नहीं ले रहे, तो आपका सरकार बनाना ही बेकार है। इससे तो अच्छा होगा कि आप स्वयं ही आप सरकार इस्तीफा दे दें या छोड़ दें। यही मेरी मांग है, और क्या बोल सकते हैं। आगे की रणनीति क्या होगी? देखिए, आगे की रणनीति है कि यदि
सरकार और VC यदि नहीं मानते हैं तो हम लोग भिक्षाटन का कार्यक्रम करेंगे, मुंडन का कार्यक्रम करेंगे, सरकार का और VC का जो है शव यात्रा का कार्यक्रम करेंगे, और भी जो है आंदोलन हमारा उग्र होगा, और सरकार का भी और VC का ईंट सीट बजा देंगे हम लोग। परिचय जमशेदगढ़ रोंडा कॉलेज से। क्या मांग को लेकर आप यहाँ पे बैठे हैं? हम यहाँ पर समायोजन का मांग कर रहे हैं। कितना दिन से हम लोग को जो काम किए हैं 7 साल 8 साल से, बहुत से लोग हैं कि हमसे पहले 12-13 साल तक कर लिए हैं, वो लोग अभी तक नहीं किया है, तो हम लोग साथ हम लोग को निकाला गया है और बिना नोटिस दिए ही हम लोग को कॉलेज से निकाला गया। ये कहाँ का नीति है? अगर कितने साल से आप काम कर रहे थे? वहाँ 7 साल हो गया। 7 साल से बिना नोटिस दिए आपको निकाल दिया गया? बिना नोटिस दिए। और VC साहब अगर मान लिया जाए कि जो निकालने के बाद भी हमारे कॉलेज में इतने लोगों को बहाली किया है, और जब बिना हम लोग को पैसे बहाली करने के लिए होता है तो हम लोग के लिए पैसा खोजता है कि तुम लोग को देने के लिए पैसा नहीं है, पैसा नहीं दे पाएंगे। और जब हम लोग को देने पाएगा तो इतना इन लोगों कहाँ से दे रहा पैसा? ये किसके खाता से दिया जा रहा है? या कॉलेज फंड से दिया जा रहा है या VC फंड अपने फंड से दिया जा रहा है? कड़कती धूप में भी एक माँ अपने बच्चे के साथ यहाँ पे धरना प्रदर्शन के लिए मजबूर है। आप देख सकते हैं विजुअल के माध्यम से यहाँ पे अपनी मांगों को लेकर यहाँ पे एक माँ अपनी बच्चे के साथ यहाँ मौजूद है। कितने साल का आपका बच्चा है ये? 2.5 साल। देखिए कितने इतना छोटा है, उसके बाद में यहाँ पे क्या मजबूरी रही कि आप यहाँ अपने बच्चे के साथ? हम लोगों को जॉब से निकाल दिया गया है, इस वजह से हम लोग को यहाँ पे जॉब से निकाल दिया गया। क्या मतलब आप लोग को सूचना वगैरह नहीं दिया गया था, नोटिस वगैरह दिया था कि ऐसे ही निकाल दिया? बस ऐसे ही निकाल दिया गया, मतलब बिना नोटिस दिए? हाँ, बोला गया कि आप लोग को कल से नहीं आना है। ऐसा हम लोग का मांग है समायोजन। हम लोग इतने साल से काम किए, हम लोग को हटा दिया गया, हम लोग कहाँ जाएंगे? इतना तुरंत जॉब तो मिलता नहीं है। आप लोग हम लोग इतना मेहनत किए हैं। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बैनर में लिखा है तारीख पे तारीख नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ और सिर्फ परिणाम चाहिएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तमाम चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी किस प्रकार से यहाँ पे ये लोग बैठे हैं। अच्छा ये बताइए, इतने दिन से आप लोग यहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तो लगता है कुछ हो पाएगा? उम्मीद है, इस वजह से यहाँ बैठे हैं। उम्मीद है, तो काफी दिन हो गया। क्या करेंगे आप? हम लोग आत्मदाह तक जाएंगे, भिक्षाटन भी करेंगे। और आप क्या कहेंगे झारखंड सरकार से? इतने दिन से आप लोग बैठे हैं। झारखंड सरकार तो अपना मजे में सोया हुआ है, हम लोग ऐसे मजे में। और आप लोग कड़कती धूप में तड़प रहे हैं। तो मतलब कहीं ना कहीं बस झारखंड सरकार आश्वासन वगैरह ही देती है, बस झूठे। हाँ, आश्वासन का कितने बार रसास्वादन कराती है, लेकिन हम लोग को बेनिफिट उससे कुछ नहीं होता। कहाँ से हैं आप? कहाँ से हैं? हम यहाँ करम टोली रांची। करम टोली से आए हैं। और ये कितने दिन तक ये आपका चलने वाला है? ये कैसे बता दें? डिपेंड करता है सरकार, डिपेंड करता है, अनिश्चितकालीन है। जब तक कि हम लोग का मांग पूरा नहीं हो जाता है तब तक हम लोग धरना पर बैठेंगे। जी। आप क्या कहेंगे? यहाँ पे आज बैठे हैं। मेरा नाम मनु कुमारी है, मैं एसएस मेमोरियल कॉलेज से बिलोंग करती हूँ। मेरा राज्य सरकार से यही कहना है कि प्लीज अपने चीर निंद्रा से जागिए और हम सारे कर्मचारियों पर अपना हाथ रखिए। VC सरकार पर तो आप लोग तो आंख बंद करके विश्वास कर रहे थे, कम से कम आंख को खोलिए और VC से ये पूछिए इतने सारे कर्मचारियों को उन्होंने बिना एक नोटिस के क्यों बाहर कर दिया? जी। राम लखन कॉलेज में इतनी सारी बहाली क्यों की? जी, हम लोगों को रोड पर बैठने पर आप लोग सब मजबूर कर रहे हैं, तो आप लोगों को ये बता दें कि हम लोग भी कम नहीं है। हम लोग का जब माथा घूमेगा तब आपका सिंहासन हिला के रख देंगे। जी। क्या कितने दिनों से ये प्रक्रिया चल रही है और अभी तक आप लोग से नहीं आया आश्वासन वगैरह कुछ नहीं? मैडम 64 दिनों से हम लोग यहाँ धरना प्रदर्शन शांतिपूर्वक ढंग से कर रहे हैं, लेकिन कोई भी विधायक, कोई भी नेता मंत्री जो भी है, यहाँ भी रैली वगैरह हुआ, कोई हमसे क्या बोलते बातचीत करने नहीं आया और ना ही किसी प्रकार का आश्वासन हम लोग को दे करके गया। जी। पलट कर देखा भी नहीं कि हम लोग यहाँ किस हाल में बैठे हैं। जी। क्या चाहते क्या है आप? हमारा सिर्फ एक ही मांग है कि हमारा UG PG में समायोजन कर दिया जाए, हमारी बस यही मांग है। जी, कितने साल से आप काम कर रहे थे?
अब ये तो मैं ठीक तरीके से नहीं बता सकती, लेकिन 10 से 20 साल के सारे कर्मचारी यहाँ मौजूद हैं। आप इनसे पूछ सकते हैं। सभी ने इन 10 से 20 सालों में अपना अपना योगदान हर क्षेत्र में दिया है। जी जी जो इलेक्शन ड्यूटी हो या फिर यूजी पीजी की कार्य हो, सब में योगदान अपना दिया है। जी जी। तो कितना आप लोग को यहाँ पे मतलब मिल जाता होगा सैलरी? 3rd ग्रेड को 8,000 और 4th ग्रेड को 6,000। जी। इतना जैसे कि आप जानते हैं महंगाई का जमाना है, इतना में कैसे मतलब चल जाता है काम? मैडम कुछ नहीं चलता है, 1 महीने चलाना भी बड़ा मुश्किल है, और ये झारखंड सरकार को ये कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा है। जी जी। एक तो इतनी कम सैलरी, उसके बाद भी बिना नोटिस जारी किए हुए जॉब से निकाल दिया जाता है। तो आगे की आपकी रणनीति क्या होगी? जैसा कि हमारे क्या बोलते हैं कर्मचारी भाई बहन बता रहे हैं, हमारा उग्र प्रदर्शन होगा। भिक्षांता जूता पॉलिश तो हमने कर दिया, सरकार के मुंह पर कालिक पोत दी हमने जूता पॉलिश करके। अब हम सरकार से भीख मांगेंगे कि या तो आप हमें भीख में नौकरी दीजिए, या फिर हम लोगों को गोली मार दीजिए। जी जी। ठीक है। दूसरा है, हम लोग अपना जो हमारे सीनियर्स हैं वो मुंडन कराएंगे। शव यात्रा भी सरकार का निकालेंगे, क्योंकि ये मरी हुई सरकार है। जिंदा सरकार तो अब रही नहीं, बची नहीं। अब इसका शव यात्रा निकालना बहुत जरूरी है। जी जी जी। जैसा कि आपने सुना, इनका कहना है कि अगर इनकी मांगे पूरी नहीं होती है तो आंदोलन इनका जारी रहेगा। इससे भी बड़ा आंदोलन करेंगे, शव यात्रा भी निकालेंगे सरकार को, पर इनका आंदोलन खत्म नहीं होगा जब तक इनकी मांगे नहीं। न्यूज रांची मेल के साथ धन्यवाद।